हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मु संध्या आपन को बहुत सारा वेलकम मो यूट्यूब चैनल को। तो आपण मैंने सब केमती अच्छा मु तो भले अच्छी आशा कर आपण मैंने ही भले थे कहीं मु तो भले अच्छी तो आपण मैंने कहीं भले थे आपण मैंने भी बहुत भले ही था भी। आज भिडटा हूँ मो शाशुघर को होम टूर माने मो शाशुघर को मुझे देखी मो शाशुघर केमतिका कौन आम घरटा केमती कौन है। एक्चुअली आम घरटा बेसी काम हैनी आम घरटा भी बहुत छोट भी कहीं आम ये कहीं रहू नथिलु आम समस्ते मुंबई रे थिलु। एठी खाली बाहाघर पर समस्ते आम मुंबई पलैलु। एठी खाली बापा और माँ थिले तो से आम घर ये बेसी किसी कम्प्लीट करूँ कहीं आमर किसी आगु आइडिया ही ना जे आम एठी रहबू कि मुंबई रे रहबू। तो से घर खाली अच्छी तो आगू भी आहरी बहुत सारा तार काम भी हबार अच्छी। तो किंतु मु आपको भावुची आपको एमती ही मुझे आम घर देखी पुणी काम हेले कम्प्लीट घर हेले पुणी आम गोटे कम्प्लीट होम टूर आपको देखी ताले एबे भावुची एमती आपको देखी। तो चलतु देखिए मो शाशुघर हूँ आम मेन रोड। तो मेन रोड रो यहाँ हूँ आम घर। एक्चुअली आम घर आम कलर देनु कहीं आम ये नथिलु तो सेमती करदेलु। तो पुणी कलर दे सारे मुझे देखी आम घर कलर लगे केम देखा जाऊँगी। तो आप देखी नियंतु आम यहाँ हूँ आम बाहर पटु। एटा आम घर पाखे गोटे देख टगर गछ गोटे अच्छी आम ये फूल तोलिक नौ। यहाँ गोटे टगर फूल गछ अच्छी ये आम सदा फूल नौ ठाकुर पाखु। देख ये आमर गोटे कूटे अच्छी जे ये पानी आम घर को सब जाए। आठी चुली आमर अच्छी यहाँ हूँ आम एमती दांड अगणा यहाँ हूँ आम एंट्री पॉइंट। यहाँ हूँ आम एंट्री यहाँ आम एंट्री पॉइंट देखु किसी एमती काम हैनी आउ काम हम तो हेले आम देखू। यहाँ हूँ आम एंट्री करवा आम घर को एवं एंट्री रे देखो ये आमर फास्ट चप्पल स्टैंड ये सब चप्पल फप्पल रखा हुए आगे सब एमती गाड़ी फाड़ी रखा हुए आमर। आगे गले सीढ़ीटा ये छात उपर यहाँ घर देखी सारापर मुझे छात उपर देखी। गोटे जस्ट सीढ़ी तार गोटे स्टोर रूम परिका एमती साइकेल बहुत मानने अड़िया बड़िया एम सब आम ये रखू। यहाँ हूँ आम स्टार्ट है एंट्री आम घर को। तो ये आम सब सोफा सब रखीचु जी भी गेस्ट आसती सब बसती भी बढ़िया झरकाटा आम खोल गोटे पवन हम पूरा मेन रोड को देखा जाऊँगी। सी भी मानते जार भी गेस्ट आसले जार भी सांगसाथी आसले आम ये बसू हाँ ये देखो ये फटो को देखा यहाँ हूँ मो मैरेज रही फटो ये आम लगेचु आठी आम जगन्नाथ फटो अच्छी ये अच्छा ये मो मो मानने शशुर बापा बो बापा बो ये अच्छा आठ सब किसी फटो लगे आ सब लगे बहुत सारा प्लानिंग अच्छी। आम हल एटी भी गोटे सोफा पड़ी आम बस बसिक टीवी देखू बापा बापा माँ आलेना ये बस बस अच्छे आम म्यूजिक शुणुची। ये डाइनिंग हॉल बट आम डाइनिंग कहीं खाऊनु कि गेस्ट वगैरह आसले खाती ना आम समस्त तले बसिक खाऊ कहीं आम तले समस्ते खाऊ। यहाँ हूँ आम ये वाशिंग मेसीन ये गोटे रखीचु ये बेसिन आम अच्छे खाइले ये हाथ फुट धोई हम ये बेसिन हूँ खाइले बासन सब आम ये धुआ हम कहीं सिंकुड़ी बासन आम घर भर को जाए आम ये सब धुए आम जो वाशिंग मेसीन लुगापटा सब ये सब सफा हुए। तो यहाँ आम ये रखीदेचु देन यहाँ हूँ आम फ्रिज ये सब देख आम फ्रिज सब कौन आइसक्रीम देखो आम फ्रिज सदा अवेलेबल आइसक्रीम चॉकलेट चॉकलेट सरी आइसक्रीम भी अच्छी। लेफ्ट साइड यहाँ हूँ आम बापा माँ रूम यहाँ बेस किसी कम्प्लीट भी है सब अधा अधूरा है अच्छी
आउ ये रूमटा हूँ आम दियर बाबू यहाँ पूरा कब्जा कर नहीं सब कम दाम मीटिंग फिटिंग सब ये करती आउे यहाँ हूँ माँ गणेश तो आम ठाकुर घर ये आम ठाकुर घर है तो आम ठाकुर घर हम हेल्ले आम छात हम ठाकुर घर हेल्ले मुझे देखिए आम ठाकुर घर केमती ये आम ये रखिक आम आडजस्ट करदे एवं डोर स्क्रीन पड़नी कहीं आपको देखे डोर स्क्रीन पकई नु आठ सब ट्रंक वगैरह सब थी मो स्किन टू गोटे आईडी अच्छी यहाँ गडरेज आईडी अच्छी तो यहाँ मो माँ को रूम एमती चारिड़े बुले देखिए ये सब इंटरेस्टिंग कथा होती समस्त रूम हूँ ये आसो जे जो जहाँ रूम अच्छे समस्त ये एंट्री करेंगे देख यहाँ हूँ आम रोसे घर सबूजा अड़िया मलिया कर थो सबुदिन सोदा शुणु माँ सबुदिन गाड़ी करती बापा भी सबुदिन गाड़ी करती सब असना कर रोसे घर आम दी जन एमती ही यहाँ रोसे घर एमती सजाड़ यहाँ माजेस्टिक देखिए टाइम नहीं तू को डब्बाटे में कि तापरे आसन देखिए आम दियर बाबू रूम यहाँ हूँ पिंकी और सुजीती रूम यहाँ हूँ पिंकी आले है ना यहाँ गडरेजा आउ सब तार सब जिन पत्र आड़ साड़ कर थी यहाँ ड्रेसिंग आईना यहाँ सब एम सब सी थी एवं तो बेबी हो किसी भी भलसे करनी तो आगे आगे से भलसे गले सजाड़े मुझे देखी आउता बेडरूम पाखे ये आम गोटे अच्छी लैट्रिन बाथरूम आम ये लैट्रिन बाथरूम अटैच अच्छी सबुठ अलिया करके थी यहाँ प्लीज इग्नोर करदे आपण मैंने चलते देखा सबुठ भल हूँ मो रूम मुझे देखे सब मो रूम देखी आई थिंक मो रूम सबुठ भल ही तो ये चलतु जा मो रूम को देखा आसते आस मो रूम यहाँ हूँ मो रूम मुझे सजाड़ी थोड़ी मो आलेना यहाँ हूँ मो गडरेज आठी सब राखीर सब लुगापटा ये सब पैंट सार्ट तार सब थुआई सब डब्बा डब्बी थुआई ये पाखक आसे देखा ना ये सब आम कि फटो फटो सब थुआई ड्रेस पतर डब्बा डब्बी ये तले सब पूरा मलिया मलिया सब कर थी आलेना तले मो ट्रंक फंक सब किसी थुआई सबुठ भल कथा देखु मो रूम में कितने बढ़िया फटा लगे यहाँ हूँ मो झीर फास्ट बर्थडे होता तो आम बैनर दीटा करूँ बट गोटे बैनर पाइलानी तो आउ गोटे बैनर लगे देचु आउ गोटे के लगे मुझे देखी यहाँ हूँ मो ड्रेसिंग आईना जोटा कि मुझे सब अड़िया मलिया कर सब थी दिने सजाड़े मुझे निश्चिंत देखे मो ड्रेसिंग आईना सब कौन कौन सब थी भितर सब इम्पोर्टान्स दिन थी यहाँ केवल मु ही यूज कर यूज करना देखेबी आपको सेठी देखु यहाँ हूँ मोर मो हजबैंड गोटे फटो लगी जोटा कि मैरेज फोटो गोटे यहाँ लगी ये गोटे बढ़िया सुंदर वाचटे लगी आमती सब मत बहुत सारा फ्लावर्स भल लगे तो फ्लावर्स किसी आडसड़ कर सजी सब टेडी सब सजाई ये गोटे आटाच भी अच्छी बाथरूम आमर दीटा रूम रे दीटा बाथरूम भी अच्छी आम दी जन रूम रे दीटा बाथरूम अच्छी मोबाइल के अटैच देती
रूम आउटी देखो तुतु आसी मो रूम रे सोई पड़ी छी ए तुतुलु हाय कर दोडी तुतु हाय कर दोडी तुतु हाय कर दोडी तुतु आसी मो रूम रे सोई पड़ी छी तो देखो आपन को केमती लागला मो रूम कहंदु आ जदी भी किछि जानि बार अछि ताले कमेंट बॉक्स रे कमेंट करंदु तो एमती हेतला मो रूम तो मु आपन को कहितली जे हम घर देखि साइला पर मु आपन को छात ऊपर देखिबी तो चलन हम छात ऊपर एटा हम सीढ़ी एठी हम लाइट लगा हुई हां अपन दुजवा देखिए हेलो मारो बेंगो होइतलो हम रेडी सीढ़ी मतलब डोडे स्टोर रूम पर गया छी जेल नंबर उठो नाइ मन देखो एठी छात ऊपर जीवा पे बड़े स्टोर रूम टे हमर अछि एठी देखंतु देखंतु एठी हमर सब ओलिया मलिया सब एठी थुआ है जोड जे फ्लैट सब थुआ हुए तंतर भी बहुत बड़ोडा एठी बड़ोडे माटू वाओ हमर छात ऊपर ते बड़े देखिला पवन दुची बढ़िया पवन दौर आपण मैंने इमेजिन भी करें बढ़िया पवन आए तो संध्या 6टा बाजीगला तो ये बढ़िया ठंडा पवन भी दौर आम एमती खरा दिने भी ये रात आसबि आम ये घरे रोषेबास सारिकी भी समस्त मिसिक आसी आसतु ये बस खाऊ आम आ बेले बेले भी रात आम समस्ते शो आ बहुत सारा खटी भी ये आम करूँ तो आज भिडियोटा आपण मानक केमती लगिला आम घर आपण मानक केमती लगिला तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स रे कमेंट करंतु आ जदि आम घर आपन को बहुत भल लगी ताले लाइक करंतु अन्य मानक सहित शेयर करंतु एवं सब्सक्राइब करंतु कारण सब्सक्राइब कले ही आम आणुवा नुआ नुआ वीडियो आपन को देखाई पारिबु तो आज ब्लॉगटा मुझे रखुची बाय बाय।